बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम इस टाइम दीना से गुजर रहे हैं और बारिश अपने ज़ोरों शोर से जारी है। अल्लाह ताला आसानियाँ अता फरमाए। बहुत ज़ोर से बारिश हो रही है। बस हमारी दुआ है अल्लाह से कि अब जो है वो बारिश थम जाए, तो बहुत बारिश हो चुकी है। ओ घोड़ा उठ बकरी ते चौथाड़ी बाग लते मेरी मंग दे चाहे उछड़ जाए जान।